अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हेल्थ केयर प्लस में आप तमाम दोस्तों को एक बार फिर वेलकम करते हैं और खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहे हैं ये बेसिकली एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है, क्योंकि एलर्जी का सीज़न शुरू हो चुका है और हमें अब ज़ाहिर बात है मुख्तलिफ़ किस्म की एंटी एलर्जिक्स की ज़रूरत पड़ती रहेगी। और इस प्रोडक्ट का नाम है रिजिक्स 10 मिलीग्राम और इसका एक्टिव फार्मूला है सिट्राज़ीन हाइड्रोक्लोराइड। रिजिक्स बेसिकली फिल्म कोटेड टैबलेट्स में है और ये 30 टैबलेट्स की पैकिंग में मार्केट में अवेलेबल है। सबसे पहले हम इंडिकेशंस के बारे में बात करते हैं कि रिजिक्स को किन इंडिकेशन में या किन किन अलामात में रिकमेंड किया जा सकता है। तो सबसे जो खूबसूरत बात है कि इसको स्नीजिंग और उसके साथ अगर रनिंग नोज़ हो, इचिंग यानी ख़ारिश भी हो और वाटरी आइज़ या आँखों से पानी बहता हो तो उसमें रिजिक्स का बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। उसके अलावा अगर किसी मरीज़ को ख़ारिश हो या एक्जिमा हो उसमें भी रिजिक्स का बहुत अच्छा रिज़ल्ट है और ये तकरीबन 24 आवर पेशेंट को रिलीफ देती है। रिजिक्स की एक और ख़ूबी है कि ये इसके बाकायदा इन्होंने स्लोगन भी लगाया है कि 4 सीज़न 1 सॉल्यूशन, यानी कि साल के चारों मौसमों में इसके रिज़ल्ट यकसा है और बेहतरीन है, सर्दी हो, गर्मी हो, ख़ज़ां हो या बहार हो। उसके अलावा रिजिक्स को एलर्जिक रिनाइटिस, रोएटिस या किसी किस्म की कोई भी एलर्जी हो उसमें रिजिक्स को डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं। अब हम डोजेज के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि रिजिक्स टैबलेट के साथ साथ सिरप फॉर्म में भी आती है। क्योंकि आज हम सिर्फ टैबलेट्स के हवाले से बात करेंगे तो एडल्ट्स यानी कि जो जवान लोग हैं या वो बच्चे जिनकी उम्र 12-13 साल से ज़्यादा है उसमें नॉर्मली इसकी जो टैबलेट होती है वो 1 टैबलेट पर डे है या जिस तरीके से डॉक्टर रिकमेंड करे। कुछ केसेस में डॉक्टर उसको सुबह शाम भी रिकमेंड करते हैं, लेकिन जो स्टैंडर्ड डोजेज रिकॉर्ड जो है वो 1 टैबलेट पर डे है। और एडवर्स रिएक्शन में ये है कि अभी तक एडवर्स जो रिएक्शन है वो अभी तक बिल्कुल कोई किसी किस्म की रिपोर्ट नहीं हुए। ड्राइविंग के दौरान या कोई ऐसा आदमी जो कोई मशीन ऑपरेट करता हो उसको बिल्कुल भी रिजिक्स खाने के बाद इन चीज़ों में बहुत एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि उसमें उसको नींद आ सकती है या उसकी डोजेज को बहुत कैलकुलेट करके वो खाए या जिस तरीके से उसका डॉक्टर रिकमेंड करता है उस तरीके से वो इसको यूज़ करे। इसी तरह प्रेगनेंसी में या लैक्टेशन यानी जो माएँ बच्चों को फीड कराती हैं उसके बारे में भी कोई किसी किस्म का कोई मेडिकल एविडेंस नहीं है, लेकिन फिर भी डॉक्टर इसको प्रेगनेंसी में रिकमेंड नहीं करते और इसी तरह लैक्टेशन की में भी। अब हम बात करते हैं स्टोरेज की। तो तमाम ड्रग्स की तरह इसको भी 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा स्टोर नहीं करना चाहिए और इसको डायरेक्ट सनलाइट से प्रोटेक्ट करना चाहिए। और बहुत ज़रूरी और ख़ास बात कि बच्चों की पहुंच से तमाम अदवायात को
हर सूरत में दूर रखें। अब हम पैकिंग के बाद बता दें कि ये 30 टैबलेट्स की पैकिंग है। 15 टैबलेट्स के 2 स्ट्रिप्स होते हैं। इसके साथ साथ हम प्राइस के हवाले से भी बात करें, 183 रुपीज़ की 30 टैबलेट्स हैं, यानी कि 1 महीने की दवाई अगर 1 टैबलेट पर डे हो तो जस्ट 183 रुपीज़। और सबसे और अच्छी जो बात है कि पूरे पाकिस्तान में फ्रीली अवेलेबल है। अली गौहर पाकिस्तान AGP इस मेडिसिन को पाकिस्तान में मार्केटिंग भी करती है और सेल्स भी करती है। उम्मीद है दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगेगी, पसंद आएगी, और कमेंट सेक्शन में लाजमी आप इसके अपने व्यूज़ दीजिए। और हेल्थ केयर प्लस चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया।